आपने देखा होगा कई लोग रात को सोते वक्त अपने दांत पिसते हैं, जिसे हम ब्रक्सिज्म कहते हैं। ऐसा करने से आपके दांतों की जो ऊपर वाली लेयर है वो वीक हो जाती है, जो आपके दांतों में सेंसिटिविटी और दर्द पैदा कर सकती है। इससे बचने के लिए आपके डेंटिस्ट आपको नाइट गार्ड की सलाह देते हैं। नाइट गार्ड प्लास्टिक से बना होता है। नाइट गार्ड का इस्तेमाल रात को सोते समय आपके दांतों की सुरक्षा के लिए किया जाता है। नाइट गार्ड दांतों को पीसने से बचाता है और दांतों के बीच सुरक्षा की एक परत बनाता है।